प्रिय भाइयों, मैं अपने चैनल गोयल होम्योपैथी के माध्यम से डॉक्टर अशोक गोयल आपको आज एक जो कफ निकलता है, जो गले से बार बार कफ निकलता है, छाती में घै घै की आवाज होती है और उससे काफी परेशानी होती है। इससे रिलेटेड मैं आपको एक बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताना चाहूँगा। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें और हमारे चैनल की वीडियोस को अधिक से अधिक लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि आपके माध्यम से हमारी ये वीडियो अधिक से अधिक व्यक्तियों तक पहुंच सके, ताकि उनके जीवन से जुड़ी जो भी समस्या है वे इससे निदान आसानी से पा सकें। तो जो कफ के लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, जैसे गले में घै घै की आवाज होना, छाती में गड़गड़ होना, बार बार कफ का निकलना जो काफी पुराना हो चुका है, तो उसके लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है हाइड्रासिस्ट कैन। यह हाइड्रासिस्ट कैन मेडिसिन आपको 1 ml पावर में लेकर आनी है। इसे आप एक चम्मच पानी में 10 बूंदे सुबह दोपहर शाम को लेनी है। ऐसा करने से कुछ ही दिनों के अंदर आपकी कफ की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। हाइड्रासिस्ट कैन औषधि कब्ज की शिकायत के लिए भी बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो प्रिय भाइयों, जिन किसी भी व्यक्तियों को कफ जैसी समस्या हो और वो कफ जैसी समस्या से काफी समय से जूझ रहे हैं, तो आप कहीं से भी हाइड्रासिस्ट कैन औषधि को ले सकते हैं। हाइड्रासिस्ट कैन औषधि ध्यान रखें, आप 1000 पावर यानी 1 ml लेकर आए और इसे 1 चम्मच पानी में 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर, 10 बूंद शाम के टाइम लें। ऐसा करने से आपकी कुछ ही दिनों के अंदर, महीना या 20 दिनों के अंदर जो कफ की शिकायत है वह परमानेंट सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।